क्या आप जानते हैं कंगारू पीछे की तरफ नहीं चल सकता? हाँ, बिल्कुल नहीं। साइंस के अकॉर्डिंग उसकी बड़ी और हेवी पूंछ और पावरफुल पिछले पैर ऐसे डिज़ाइन हुए होते हैं कि वो सिर्फ आगे जंप कर सकता है। मतलब अगर कंगारू से बोलो भाई थोड़ा रिवर्स ले लो, तो वो बोलेगा सिस्टम में ऑप्शन ही नहीं है। इसलिए ऑस्ट्रेलिया ने कंगारू को अपने नेशनल सिंबल में यूज़ किया है, क्योंकि वो सिर्फ आगे बढ़ने का सिंबल है। नेचर भी कभी कभी बोलती है रिवर्स मत देख, सिर्फ आगे बढ़।